को नेक्स्ट नहीं आई। मैं बोला एम्बुलेंस आपको नेक्स्ट आऊंगी फिर ही चेक होऊगी। तो यू क्या देगी क्या करें खत्म ही होगा। दिख नहीं रहा है खत्म हो गई ये गले का एम्बुलेंस क्या करेंगे खत्म ही होगा खत्म ही होगा। हाथ पैर टूट जाता है तो बचा लेते हैं। वो अंकल भी